बहुत लोगों को कन्फ्यूज़न होता है कि हम सेम मार्केट के जैसे आइसक्रीम घर पर कैसे बनाएं। तो आज के इस वीडियो में मैं सारे डाउट्स क्लियर करूंगी और आपको बिल्कुल सरल तरीके से मैं बतलाऊंगी कि आप सेम मार्केट वाला आइसक्रीम कैसे बना सकते हो। तो आप इस आइसक्रीम को देख सकते हो, बिल्कुल मार्केट के जैसा बनकर रेडी हुआ है। तो चलिए बिना देर किए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पर मार्केट वाला आइसक्रीम बनाने के लिए मैंने ले लिया है आइसक्रीम मिक्स पाउडर है ये। तो ये पाउडर बहुत कम खर्च में आप आसानी से खरीद सकते हो, लेकिन हम लोग गांव में होने की वजह से ये जल्दी मिलता नहीं है, तो मैंने इसे ऑनलाइन ही मंगवाया है। तो ये स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का है। तो आज इसी से हम आइसक्रीम बनाएंगे और बिना क्रीम के बनाएंगे। इस डब्बे पर लिखा हुआ है कि इस मिक्स को आप हाफ लीटर दूध में डालकर बना सकते हो और फिर इसे में आपको क्रीम डालकर इसे व्हिप करना होगा। लेकिन आज मैं बिना क्रीम के इसी मिक्स से आपको बिल्कुल मार्केट के जैसे आइसक्रीम बनाकर दिखलाऊंगी। तो आप देख सकते हो इसमें कितना है, इसमें शुगर वगैरह सब कुछ होता है, सिर्फ आपको इसे दूध में डालना होता है। तो यहाँ पर मैं 1 लीटर दूध का यूज करूँगी। हाफ लीटर दूध से ये बनता है, लेकिन मैं आपको 1 लीटर दूध से बनाकर दिखाऊंगी और कितना प्यारा बनेगा, कितना टेस्टी, आपको खुद पता चल जाएगा। तो फुल फैट दूध लेना है हमें। तो यहाँ पर मैंने गाय का दूध लिया है, आप चाहे तो भैंस का भी ले सकते हो। तो थोड़ा सा दूध मैंने बचा लिया, दूध पहले से गर्म है। अगर आप कच्चे दूध का यूज़ कर रहे हो तो आपको दूध में एक उबाल आने देना है, उसके बाद ही उसमें से थोड़ा सा दूध निकाल लेना है। तो दूध को हम मीडियम टू हाई फ्लेम पर कंटिन्यू चलाते हुए 1 पाव रिड्यूस कर लेंगे। 1 पाव रिड्यूस करने के बाद ही हम आगे का प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर जो हमने दूध निकाला था उसमें हम इस पाउडर को ऐड कर देंगे, जो हमने स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का आइसक्रीम मिक्स पाउडर रखा है। तो इसे इसमें ऐड कर कर अच्छी तरह से हमें घोल लेना है। अगर हम सारे दूध में पाउडर को डायरेक्ट डालेंगे तो उसमें गांठें आ जाएंगी, तो उतना अच्छा ये रिजल्ट नहीं आएगा। तो आपको पहले इसे बहुत अच्छी तरह से घोल लेना है। और यहाँ पर देखिए हमारा दूध भी अब 1 पाव रिड्यूस हो चुका है। आप देख सकते हो कितना था, अभी कितना ये हो गया है। तो इसमें हम ऐड करेंगे 1.5 चम्मच शुगर। तो आप सोच रहे होंगे कि पाउडर में तो पहले से ही शुगर था, तो फिर से एक्स्ट्रा शुगर क्यों ऐड किया है। तो लेकिन हमने एक्स्ट्रा मिल्क लिया है, इसलिए एक्स्ट्रा शुगर हमें डालना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम मिक्स को धीरे धीरे डालते जाएंगे और एक हाथ से दूध को मिलाते जाएंगे। तो इसी तरह से अभी हम कंटिन्यू इसे चलाते हुए पकाना है, बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है। नीचे से बगल से हर तरफ से आपको इसे चलाना है। तो यहाँ पर इसे पकाते हुए 3 मिनट हो चुके हैं। देखिए इसका टेक्सचर बिल्कुल भी चेंज हो गया है, अभी ये कितना गाढ़ा हो गया है। तो अब इसे इससे ज़्यादा नहीं पकाएंगे। यहाँ पर मैंने ले ली है थाली, थाली में हम इसे रख देंगे। मतलब मुझे इसे झटपट से बनाना है, इसलिए मैंने थाली ले लिया। अगर आप कंटेनर में रखते हो तो लेट लगेगा। तो 2 घंटे सिर्फ हुए हैं, आप देख सकते हो ये कैसा सेट हो गया है। इसे मैंने 2 घंटे के लिए फ्रीज में रखा था। लेकिन आपको दिख रहा होगा कि इसमें कुछ खिंचाव है। हम जब घर पर आइसक्रीम बनाते हैं तो उस आइसक्रीम में खिंचाव नहीं होता है। तो मार्केट से जो पाउडर हम खरीद कर लाए हैं ना, इस पाउडर में CMC और GMS पाउडर मिक्स होता है, जिससे आइसक्रीम जल्दी मेल्ट नहीं होती, फ्लॉपी होती है और दानेदार इसमें टेक्सचर आता है। और घर पर तो हम इसे डालते नहीं हैं। तो अभी देखिए इसे हल्का सा मैंने व्हिप करते हुए मिक्स कर लिया और कितना क्रीमी रेडी हुआ है। तो इसमें हमने कोई क्रीम नहीं डाला तो भी ये कितना क्रीमी रेडी हुआ है। तो इसका ये जवाब है कि ना, दूध से अच्छा क्रीम कुछ होता ही नहीं है। जो हमने एक्स्ट्रा दूध डाला है उसकी वजह से ही ये आइसक्रीम क्रीमी भी हो गया है। तो हमें क्रीम डालने की आवश्यकता ही नहीं है। तो आप ये पाउडर लाकर भी बना सकते हो या फिर घर पर भी पाउडर रेडी कर सकते हो। मैं जल्दी ही वीडियो लेकर आऊँगी कि आइसक्रीम का पाउडर आप घर पर कैसे बनाओगे। तो यहाँ पर 9 कटोरियों को मैंने फिल किया है। अब इसके ऊपर से मैं कवर लगा रही हूँ। अब इसे हम 2 घंटे के लिए फ्रीज में रख देंगे, मतलब फ्रीज़र में इसे रखना है। 2 घंटे में बहुत आसानी से जम जाता है। आप चाहे तो बहुत सारी कटोरी बना रहे हो तो नीचे ऊपर कर कर भी रख सकते हो या फिर ऐसे फैला कर भी रख सकते हो। 2 घंटे हो चुके हैं, सारे आइसक्रीम को मैंने निकाल दिया है बाहर। और यहाँ पर देखिए आप, जो एक्स्ट्रा आइसक्रीम का बच गया था पेस्ट, तो उसे मैंने इस कंटेनर में सेट कर दिया। कंटेनर वाला अभी थोड़ा नर्म है और इसे आप देखिए कितनी अच्छी तरह से सेट हो चुका है, क्योंकि थोड़ी थोड़ी मात्रा में इसमें आइसक्रीम आती है। आपने देखा मैंने छोटी सी कलछी से एक एक कलछी कर कर डाला है।
तो ये भर गया है। और एक आइसक्रीम आप 5 रुपए का मार्केट से लेकर आते हो, तो आप सोच सकते हो आप 5 रुपए वाली कितनी कटोरी रेडी घर पर कर सकते हो कितने कम खर्च में। और इसका आप टेक्सचर देखो, आपको लग रहा है कि इसे हमने घर पर बनाया है, लग रहा है ना बिल्कुल मार्केट से लेकर आए हैं, और खाने में बहुत ही मज़ेदार। तो मैं इसे अब साइड कर देती हूँ, आपको दिखाते दिखाते मैं सारी आइसक्रीम नहीं तो खा जाऊँगी। तो चलिए मैं आपको कंटेनर वाला आइसक्रीम दिखा देती हूँ। अभी नर्म है लेकिन वो भी बहुत ही मज़ेदार और क्रीमी क्रीमी है। देखिए खाने में बहुत ही प्यारी लग रही थी, आप देख सकते हो इसका भी टेक्सचर। अगर इसे हम और आधे घंटे के लिए फ्रिज में छोड़ देते तो ये बिल्कुल परफेक्ट सेट हो जाती। तो आप इस तरह से भी घर पर आइसक्रीम बना सकते हो। अगर आपको मेरी ये सिंपल सी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलिएगा। बाय बाय।